बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अज़ीम और आप देख रहे हैं अज़ीम फूड सीक्रेट्स। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबके रिस्क में ढेरों बरकत अता फरमाए। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ऐसी रेमेडी लेकर आया हूं जिसे ट्राई करने के बाद आपका नज़ला, खांसी और ज़ुकाम एक दिन में ही ठीक हो जाएगा। तो बिना टाइम ज़ाया किए चलते हैं रेमेडी की तरफ। तो यहाँ सबसे पहले मैंने लिया है 1.5 कप पानी। इसको हल्का सा गर्म कर लेंगे। तो पानी में बबल्स आ चुके हैं। अब इसके अंदर ऐड करेंगे दालचीनी के 2 छोटे टुकड़े, 1 इंच अदरक जिसके मैंने 2 पीस कर लिए थे, 1 अदद इसके अंदर ऐड करेंगे लहसुन का जवा, इस पर मैंने एक कट लगा लिया था। अब इसके अंदर ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून हल्दी। ये सब चीज़ें घर में इजीली अवेलेबल होती हैं, बाहर से किसी भी चीज़ को लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब इसके अंदर ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून चाय की पत्ती। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं और इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब इसके अंदर ऐड करेंगे 1 टीस्पून शुगर। अब इसको इतना पकाएंगे कि ये 1 कप के बराबर रह जाए। दिन में 2 से 3 बार इस कहवे को ज़रूर इस्तेमाल करें ताकि आपको इसका बेहतरीन रिजल्ट मिल सके। तो कहवा हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब स्ट्रेनर की मदद से इसको छान लेंगे और सर्व करेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।